मुहतरम सामीन आज हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि दो चश्मी है और गोल है में क्या फर्क है और यह दोनों कहाँ इस्तेमाल होती हैं अगर इन दोनों को एक दूसरे की जगह इस्तेमाल किया जाए तो क्या इससे फर्क पड़ता है कि नहीं मिसाल के तौर पर हमको है से लिखा जाता है अगर इसे दो चश्मी है से लिखा जाए तो ये लफ्ज गलत तस्वुर होगा चंद अल्फाज देखिए जो अगर दो चश्मी है से लिखे जाए तो गलत तस्वुर होंगे इसके बाद फिर वजूहत की बात करेंगे मिसाल के तौर पर हम हम हाँ हाँ हमें हमें हिदायत हिदायत फाड़ पहाड़ अब यह समझते हैं कि दो चश्मी है और गोल है कहाँ इस्तेमाल होंगी दो चश्मी है का इस्तेमाल मरकब हरूफ तहजीब बनाने के लिए होता है मिसाल के तौर पर भा फा, था जा वगैरह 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 दूसरी अहम बात यह है कि दो चश्मी है कभी भी लफ्ज के शुरू में नहीं आती क्योंकि दो चश्मी है की अकेली मुस्तकिल आवाज नहीं है बल्कि इसे दूसरे हरूफ के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है दो चश्मी है हिंदी ज़बान से उर्दू में अखज की गई है और यह सिर्फ चंद हरूफ के साथ ही आ सकती है उर्दू के तमाम हरूफ तहज़ी के साथ नहीं आ सकती चंद अल्फाज देखिए जिनसे ये बात वाज हो जाएगी कि गोल है कि बचाए दो चश्मी है इस्तेमाल करने से किस तरह मानी बदल जाते हैं दो चश्मी है से फाड़ जबकि गोल है से पहाड़ इस तरह दो चश्मी है अगर इस्तेमाल किया जाए तो भारी और गोल है से बिहारी दो चश्मी है से थाई और गोल है से तिहाई दो चश्मी है से बोझल और गोल है से भूजहल दो चश्मी है से छुरा और गोल है से चेहरा दो चश्मी है से धंधा और गोल है से दहिंदा दो चश्मी है से खो और गोल है से कहो दो चश्मी है से घने और गोल है से गहने इन मिसालों से वाजे हो जाता है कि दो चश्मी है को गोल है की जगह इस्तेमाल करने से मानी में फ़र्क आ जाता है इसलिए ये दोनों एक दूसरे की जगह इस्तेमाल नहीं हो सकते मौजु सामीन उम्मीद है इस वीडियो के जरिए आप दो चश्मी है और गोल है के फ़र्क के बारे में जान चुके होंगे बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफि